हाल ही में सब जगह खबर चल रही है कि गोविंदा को गोली लग गई है। अब वो कैसे है? गोविंदा सुबह 3:45 के करीब गन कबट में रखते हुए उनको मिसफायर हो गया था और गोली उनके नी पे लगी। उनको तुरंत क्रिटिक हॉस्पिटल में एडमिट कर दिया गया है और अभी वो एकदम सेफ है और 4-5 दिन और हॉस्पिटल में रहेंगे अंडर डॉक्टर सुपरविजन। उन्होंने हाल ही में एक ऑडियो रिलीज किया है, आइए सुनिए। नमस्कार, प्रणाम। मैं हूँ गोविंदा। आप सब लोगों के आशीर्वाद और माँ बाप का आशीर्वाद और गुरु की कृपा की वजह से वो गोली लगी थी, पर वो निकाल दी गई है। मैं धन्यवाद देता हूँ यहाँ के डॉक्टर का, आदरणीय डॉक्टर अग्रवाल जी का, और आप सब लोगों की प्रार्थनाएं जो है, आप लोग का धन्यवाद।